हेलो। ये हमारे यहाँ का छठ पूजा है। हमारे घर का नहीं, हमारे सोसाइटी का, हमारे सेक्टर का। हमारे सेक्टर में इस तरीके से सब लोग पूजा करता है। रात भर जागरण होता है। माता काली, हनुमान जी, गणेश जी, भोलेनाथ, दुर्गा माता की पूजा की जाती है और जागरण होता है और बहुत अच्छा लगता है। छठ पूजा एक इमोशन और नेचर से रिलेटेड पूजा है, तो मुझे तो बहुत पसंद है। और इसका जो प्रसाद होता है मुझे बहुत ही पसंद है। अगर आपको भी पसंद है तो कमेंट बॉक्स में लिखें। और छठ पूजा अगर आपके घर में होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखें कि हाँ, हमारे यहाँ भी होता है। जय हो छठी मैया। सबको सेफ और सुरक्षित रखें। थैंक यू। बाय बाय। सपोर्ट करें।